देखो जी दीपक ढाबा चेंज कर देंगे सर। चेंज क्या कर देंगे, हम खा रहे हैं, बच्चा खा रहा है मेरा। देखो ये देखो बीच में से निकला है डोसा के, आधे से ज्यादा डोसा हमने खा लिया। ये निकला है जी गिफ्ट। हमने और भी चीजें ऑर्डर करी हैं, अभी ये भी छोड़ दे फिर बस, क्या पता क्या हो इसमें। नहीं सर, उसमें ये बाई चांस आया। बाय चांस कैसे आ जाएगा भैया, ये देखो ये कैसे आ जाएगा बाय चांस। दीपक ढाबा हो गए यार, कितने लोग यहाँ पे खाते हैं आप लोग फ्रेश